नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज शामिल करेंगे दुबई से, जहां पे मिसाइल हमले की इतलात सामने आ रही हैं। जी हाँ नाज़रीन, दुबई से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पे एक बार फिर से मिसाइल हमला किया गया है ईरान की जानिब से। उसकी इतलात मौसूल हो रही हैं और इब्तदाई मालूमात के मुताबिक दिफाई निज़ाम ने हमले को नाकाम बना दिया है। लेकिन अभी आपको अपडेट कर रहे हैं दुबई से, जहां पे एक बार फिर से ईरान की जानिब से मिसाइल हमला किया गया है और इतलात अब ये आ रही है कि एयर डिफेंस सिस्टम ने इस मिसाइल हमले को नाकाम बना दिया है। जी हाँ नाज़रीन, ये मिसाइल हमला नाकाम बनाया गया है, जबकि मिसाइल का मलबा रिहायशी घरों पे गिरने की इतलात भी सामने आई है। जी हाँ नाज़रीन, मलबे ने रिहायशी घरों को मुतासिर किया है, जिसके नतीजे में 4 एशियाई बाशिंदे मामूली जख्मी हुए हैं। उनकी इतलात मौसूल हुई है।